मैं वीडियो बनाते बनाते लेट हो गई, वॉशरूम की वीडियो बना रही थी और बिजनेस क्लास वाला गेट बंद कर दिया उन्होंने। अभी इधर से जाना पड़ेगा। आसान बनाया जाता है। कृपया जब भी संभव हो अपनी चेक की हुई वस्तुओं को आपके सामने वाली सीट के नीचे रखें। आपकी अन्य कैरी ऑन आइटमें हमारे ओवरहेड बिन में रखी जा सकती है। ये साफ है और मैं सो दैट्स माई कैमरा। इन्होंने ब्लैंकेट दिया है, कुशन दिया है। You kept your stuff there, right? Here I am, all settled. Sir पीछे बैठे हैं। Seat का adjustments हैं यहाँ पे। Seat number 2A, it's a window seat. We have double windows. That's me in the mirror. Blanket दिया है, mattress दिया है। अंदर क्या है? You have to get it off or it'll open. Ladies and gentlemen, complete security. Travel essentials. इसमें लिप बाम है, हैंड क्रीम है। माउथ वॉश, ईयर प्लग्स। और काफ़ी आवाज़ ज़्यादा आ रही है तो बिल्कुल फैन। ग्लास क्लोथ, चश्मा साफ करने के लिए। तो ये चीज़ें तो है जो आप अपने साथ ले जा सकते हो। बैठ के टिके पूछ रही थी कि मैंने वेजिटेरियन मील ऑर्डर किया है, तो मैंने कहा यस, मैंने वेजिटेरियन फूड ऑर्डर किया है। विमान में आपका स्वागत है। ये खोल के देखते हैं, यहाँ पे चार्जिंग, USB सब कुछ है। Flight is about to take off. It's a big monitor, not a very small monitor like the economy class or the other class. किलोमीटर दूर है, 15 घंटे 41 मिनट, 15 आवर्स 41 मिनट्स दिल्ली पहुंचने में। आपके सारे कंट्रोल्स यहीं से हैं, सीट के साथ ही दे रखे हैं। मैंने अपना तामझाम सारा यहाँ बिछा लिया है टिका लिया है, मतलब ये रहा मेरा GoPro और क्विल्ट्स और मैट्रेस मैंने नीचे रख दी है। और अभी ये लोग डिनर सर्व करेंगे, उसके बाद हम बिस्तर बिछा के सो जाएंगे। फैमिली ने ना इतना गंद मचा के रखा हुआ है ना। खाना वाना हो गया, अब आराम करने का टाइम आ गया। बेल्ट पूरी दे रखी है। इट्स लाइक अ ट्रेन, जैसे जहाज हिल रहा है उस हिसाब से तो ट्रेन जैसा ही फील हो रहा है।
में they have lotions and face mist. So this is the Winnipeg look. क्योंकि मुझे ये वीडियो मुझे ये बनानी है जो कभी यहाँ नहीं आएंगे और कभी यहाँ नहीं आए होंगे कनाडा में और बाय एयर और बिजनेस क्लास तो वॉशरूम में होता है ब्लू लाइट They're going to serve again. They're going to serve breakfast. I think about 2 more hours journey left. About 2 घंटे का सफ़र और है. अभी ब्रेकफास्ट सर्व करने लगे हैं. ये जो पीछे जा रही है इसका नाम है मुझे सिखाने लगी प्राइवेसी. कि उसकी लोगों के शक्ल पे नहीं लेना फोटो, ये नहीं करना वो नहीं करना. मैंने कहा मैं 10 साल से यहाँ कनाडा में रह रही हूँ. 15 साल मैंने काम किया अमेरिकन एम्बेसी. तो शक्ल बन गई फिर उसकी. मैंने कहा अगर कोई खुद अपनी शक्ल लाना चाहता हो तो उसमें तुम मुझे थोड़ी मना करेगी किसी की परमिशन से अगर मैं करना चाहती हूँ. क्योंकि विनिपेग एयरपोर्ट पे वो लड़की इतनी नाइस थी, एयरक्रू थी वो भी. एंड शी वॉज हैप्पी टू टॉक टू मी ऑन कैमरा. और इसको तकलीफ हो रही है मतलब दो एक वो देसी है पीछे उस एक्चुअली आवाज़ को कवर वॉशरूम है, वो वॉशरूम कवर करने जा रही थी. अभी थोड़ी देर में ये लोग फूड लेके आने वाले हैं. सर्व ब्रेकफास्ट शॉर्टली. ये आ रही है फिर से. पहुँचने वाले इंडिया. One each. Yeah. Think of it. So you're gonna need some jam on this. That's right. And some butter. And some jam. I'll give you some extra here. How would you like to drink? Water. Yogurt, jam, fruit. Thank you. Spoons and forks. पूरे खानदान के लिए ले आए हैं. 2 spoons, 2 forks, 2 knives. No, 1 spoon. हॉट फूड भी देखे गए हैं. ये ब्रेकफास्ट में है. चने हैं और राइस है. नान होगा साथ में. खाना हो गया.
हो गई। गुड मॉर्निंग। अभी तक विंडोज से कुछ नज़र आना शुरू नहीं हुआ है। इट्स मॉर्निंग। देख लो जी अपना भारत, अपनी दिल्ली। मेरा भारत महान। ओह माय गॉड, कितनी सारी डस्ट है। प्रदर्शन भारत माता के। ये डस्ट, पोल्यूशन, धुंध, हेज सब कुछ है। और सुबह के अभी टाइम, लोकल टाइम क्या बताया इन्होंने? ग्राउंड स्पीड है 320 किलोमीटर और बाहर का टेम्परेचर है 5:44 AM हुए हैं। 5:45 हो गए अभी। – 14,404 किलोमीटर चल के आ गए हैं। माता की जय। जय हिंद। माथे घूमे पर टच कर लिया।